नमस्कार दोस्तों, जय गुरुदेव। आज हम जानेंगे सर्दी और कफ किन कारणों से होता है, किन वजहों से होता है और उसके घरेलू उपचार। सर्दी ज़ुकाम से कई लोग परेशान होते हैं, जिससे उन्हें कफ की समस्या बनी रहती है। आइए इसके कारणों और उसके उपचार को जानते हैं। नाक बह रही है या बंद है, जिससे कि सांस लेने में तकलीफ हो रही है। गले में दर्द महसूस हो रहा है या गले में चुभन और छीला जैसे महसूस हो रहा है। खांसी के साथ बलगम परेशान कर रहा है तो समझ लीजिए आप सर्दी, ज़ुकाम और कफ से परेशान हैं। सर्दी की शुरुआत गले में हल्के दर्द के साथ होती है, जिसके बाद ज़ुकाम तथा अन्य परेशानियां शुरू हो जाती है। सर्दी में बुखार भी हो यह ज़रूरी नहीं, लेकिन यदि बुखार आता है तो यह फ्लू या बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है। सर्दी की शुरुआत कोल्ड वायरस या इन्फेक्शन के 2 से 3 दिन के बाद होती है। यह 3 से 7 दिन तक रहता है। सर्दी संक्रमण से भी फैलती है। एक संक्रमित व्यक्ति या उसके द्वारा इस्तेमाल किए गए सामान के संपर्क में आने से दूसरे को भी सर्दी की समस्या हो सकती है। यह वायरस शरीर के अंदर पहुंचकर व्यक्ति की रोग क्षमता को प्रभावित करता है और काफ़ी मात्रा में बलगम बनाना शुरू कर देता है, जिससे कि गला और नाक पूरी तरह प्रभावित हो जाते हैं। इसके कई कारण हैं, आइए जानते हैं। जैसे कमरे में सीलन का आना, तेज़ धूप में आने के बाद तुरंत ठंडा पानी पी लेना, शरीर के प्रतिरोधक क्षमता को कमज़ोर कर देता है। बहुत तेज़ परफ्यूम या तेल का इस्तेमाल करना, ऑफिस या घर के बाहर बिना हाथ साफ किए खाना पीना या कुछ भी चीज़ों का सेवन करना, इसके कई लक्षण होते हैं। आइए जानते हैं। आँखों में खूब पानी आना और जलन होना, आवाज़ भारी हो जाना, खाने में स्वाद और खुशबू का महसूस ना होना, गला छिला हुआ या दर्द महसूस होना, छींक आना, नाक का बंद होना, नाक से खूब पानी गिरना, नाक से गले की ओर बलगम का गिरना, मांसपेशियों में दर्द या खिंचाव होना, सिर भारी महसूस होना या हल्का दर्द बना रहना। आइए दोस्तों, इसका आयुर्वेदिक इलाज उपचार जानते हैं, जो आपको इन सारी समस्याओं से निजात दिलाएगा। हल्दी। हल्दी एक आयुर्वेदिक वस्तु है जो सभी के घरों में पाई जाती है। आधा कप गर्म पानी को उबाल लें, फिर उसमें 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर और 1 चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच शहद मिलाएं। अब इस मिश्रण को 2 से 3 मिनट तक उबाल लें और नियमित तौर पर काढ़े की तरह पिए। अदरक। अदरक को घिसकर या छोटे छोटे टुकड़ों में काटकर 1 कप पानी में डालकर उबाल लें। दिन भर में 3 से 4 बार इस घोल को पिएं। शहद और नींबू को अदरक के रस में मिलाकर पीने से भी कफ की शिकायत दूर होती है। नींबू। 1 चम्मच शहद में 2 चम्मच नींबू का रस मिलाकर गर्म कर लें। दिन भर में कई बार इस घोल को दवा की तरह लेते रहें। लहसुन। लौंग के तेल और शहद में लहसुन की 2 से 3 कली को पीसकर मिला लें। दिन भर में कई बार थोड़ी थोड़ी मात्रा में इसका सेवन करते रहें। प्याज। 1 चम्मच शहद में आधा चम्मच प्याज का रस लें और इसको मिलाकर
दिन भर में कम से कम 2 बार अवश्य सेवन करें। कफ और गले की खराश में राहत मिलेगी। गर्म तरल पदार्थ पिएं। गर्म पानी पिएं। ये गले की सूजन के लिए फ़ायदेमंद है। आप चाहें तो कोई अन्य गर्म पदार्थ भी पी सकते हैं। शहद शहद गले को आराम पहुंचाने के लिए एक पारंपरिक उपाय है। एक गिलास में गर्म पानी में शहद और नींबू का रस मिलाकर दिन में 3 बार पीने से खांसी में राहत मिलती है। सेब का सिरका सेब या सेवफल का सिरका हर तरह से खांसी के लिए एक अच्छा और बड़ा चमका सिरका 10 तोला पानी में मिलाकर गर्म पानी में इसमें 1 चम्मच शहद डालकर पिएं। खांसी में राहत मिलेगी। तुलसी के पत्ते और शहद धुले हुए तुलसी के कुछ पत्तों को कूटकर उसका रस निकालें और उसमें शहद मिलाएं। इसे चम्मच में गर्म करके दिन में 3-4 बार लें। इस घरेलू उपाय से खांसी में जल्द ही आराम मिलेगा। आइए इसके बचाव को जानते हैं। हम कैसे इनसे सर्दी से और कफ से बचाव कर सकते हैं। आराम करें, खूब पेय पदार्थ लें और स्वास्थ्यवर्धक